बहुत से लोगों को बाल खाने की आदत रहती है, लेकिन उन्हें पता ही नहीं होता कि ये उनके लिए कितना खतरनाक हो सकता है कि हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम बालों को पचा ही नहीं सकता। जो बाल अंदर जाते हैं वो बाहर नहीं निकलते, इसमें धीरे धीरे और बाल जुड़ते जाते हैं और पेट के अंदर बन जाता है घना सख्त बालों का गोला। ये इतना बड़ा हो सकता है कि इसकी वजह से स्टमक पूरी तरह ब्लॉक हो सकता है, और अगर सिचुएशन सीरियस हो जाए तो डॉक्टर पहले कोशिश करेगा मुंह के रास्ते ट्यूब डालकर इसे तोड़ने की, लेकिन अगर हेयर बहुत बड़ा हो तो फिर कोई ऑप्शन नहीं बचता, सर्जरी करके पेट चीर कर निकालना पड़ेगा। तो सब्सक्राइब करो पहले, जल्दी करो। मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते लिए सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन है, इसे दबाओ, जल्दी दबाओ।